हे गाइस, मेरा वे नवीन आप देख रहे नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे गाइस, अगर आपके मोबाइल डिवाइस में मोबाइल फ़ोन्स में आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं कर रहा है, आवाज़ ही नहीं आ रही है आपके फ़ोन्स में, आप कॉल पे बात करते रहते हैं या फिर म्यूज़िक सुनते रहते हैं या फिर कोई भी वीडियोस मूवी वगैरह वॉच करते रहते हैं, तो आपको किसी भी चीज़ का आपके फ़ोन में साउंड बिल्कुल भी सुन नहीं कर रहा है, रिंग टोन्स नोटिफिकेशन टोन्स वगैरह, तो आप चाहते कि आप साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को ठीक करें, तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन करिएगा एंड साउंड्स एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन यहाँ पे सेट है या नहीं। एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से गाइस आप फुल एडजस्ट कर दीजिएगा, इंक्रीज़ कर दीजिएगा। एंड मेन सेटिंग्स की बात करें गाइस, तो आप चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। तो इस स्टेप से आप जैसी सेटिंग्स करेंगे तो आपके फ़ोन्स में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।